हम भारत के सबसे भूतिया और डरावने किले की बात करने वाले हैं जो भानगढ़ किले के नाम से जाना जाता है, जो भारत के राजस्थान के अरावली जिले में स्थित है। इस किले के बारे में कहावत है कि यहाँ पर एक राजकुमारी रत्नावती रहा करती थी, जिसके ऊपर एक साधु या फिर एक तांत्रिक का मोह आ गया और वो उसने राजकुमारी को हासिल करना चाहता था, पर राजकुमारी से प्रेम नहीं करती थी। इसलिए उसने उस किले को श्राप दिया कि यहाँ पर कभी कोई बस नहीं पाएगा, ना ही कोई रह पाएगा। इसलिए आज ये किला एकदम वीरान हो गया। इस किले में कई लोगों की रहस्यमय मृत्यु होगी। कुछ लोगों का तो ये भी कहना है कि कुछ साल पहले यहाँ लोग रात में आए थे जो आज तक लौट के नहीं आए। इस किले के ऊपर एक कुआं है जहाँ पे कई लोग गिर के मर चुके हैं। इस किले में एक गुफा है, इसमें कहते हैं उस समय राजा छुपकर अपनी जान बचाई थी। इस किले को आज तक कोई भी इसका रहस्य को सुलझा नहीं पता और यहाँ पर चलो तो नेगेटिव एनर्जी फील होती है और एक बुरा सा महसूस होता है। अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो वीडियो को लाइक, शेयर और कमेंट करें। यह किला अपने आप में ही डरावना रहस्य